नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से आपसे स्वागत है और फ्रेश और कमाल के वीडियो के साथ हमारे यूट्यूब चैनल टेक्निकल सत्याजी में। दोस्तों, अगर आप फोन में नए नए रिंगटोन लगाने की शौकीन और डिफरेंट कैटेगरी से, मैं आप सभी को इस वीडियो में एक ऐसे रिंगटोन एप्लीकेशन के बारे में बताऊंगा। उस रिंगटोन एप्लीकेशन में आपको ज़बरदस्त कमाल के रिंगटोन मिलेंगे और यकीन मानिए, अगर आप रिंगटोन को फ़ोन में सेट कर लोगे और आपके फ़ोन में किसी का कॉल आएगा, आपके फ़ोन के रिंगटोन को आपके दोस्त, गर्लफ्रेंड, बॉयफ्रेंड या फिर कोई भी सुनकर पूरी तरीके से चौंक जाएंगे और आपसे ज़रूर ये पूछेंगे आपने ये रिंगटोन कहाँ से लाया। अगर आपको जाना है वो कौन सा रिंगटोन एप्लीकेशन है, कहाँ से रिंगटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है और कैसे रिंगटोन को फ़ोन में सेट करना है, इसके लिए ज़रूर वीडियो को शुरू से लेकर आखिर तक देखिए ताकि आपको सारी बातें समझ में आए। चलिए ज़्यादा टाइम ना लेते, वीडियो को हम फटाफट से स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, जरूर से वीडियो को एक लाइक कर देना और जिन्होंने भी देखा हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, नीचे देखिए लाल रंग में सब्सक्राइब बटन है, सब्सक्राइब बटन को दबा के जरूर से चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साइड में देखिए एक छोटा सा घंटी आइकॉन है, घंटी आइकॉन को दबा के ऑल पे सेट कर दीजिए। फिर वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में आइए और यहाँ पर एक छोटा सा कमेंट कीजिए न्यू रिंगटोन्स। दोस्तों, यहाँ पर जरूर से ये छोटा सा कमेंट लिखकर इसे सेंड कर देना और एप्लीकेशन को डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर ये वीडियो के टाइटल पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर नीचे आपको ये ऐप लिंक मिलेगा, लिंक के ऊपर क्लिक करके रिंगटोन एप्लीकेशन को डाउनलोड कर सकते हो। दोस्तों, लेटेस्ट यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन डाउनलोड करके किसी के साथ शेयर करने के लिए, फ़ोन के रिंगटोन में सेट करने के लिए एक एप्लीकेशन डाउनलोड करना है और एप्लीकेशन लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन दिया, वहाँ से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना और आप मेरे लिंक से एप्लीकेशन डाउनलोड करना ताकि सही एप्लीकेशन आप डाउनलोड कर सको और ये सेम इंटरफेस देखने को मिलेगा। और यहाँ पर देखिए लेटेस्ट यूनिक और डिफरेंट रिंगटोन्स मिलेंगे। ऊपर देखिए डिफरेंट कैटेगरी से न्यू, लव, गिटार और यहाँ पर देखिए ट्रेंडिंग, मूवीज़, वायरल, मरिम्बा और यहाँ पर देखिए फनी, 90s, साउंड इफेक्ट, नोटिफिकेशन, बार, अलार्म और यहाँ पर देखिए क्लासिकल, बॉलीवुड। सो बहुत सारे आपको यहाँ पर कैटेगरीज मिलेंगे। सो यहाँ पर आप किसी भी कैटेगरी से रिंगटोन सिलेक्ट कर सकती हो, डाउनलोड करके किसी के साथ शेयर कर सकती हो। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ रिंगटोन प्ले करके सुनाऊंगा, फिर आपको बताऊंगा कैसे आप किसी भी रिंगटोन को डाउनलोड करके किसी के साथ शेयर कर सकती हो, फ़ोन के रिंगटोन में सेट कर सकती हो। किसी भी रिंगटोन को प्ले करके सुनने के लिए यहाँ पर रिंगटोन पे क्लिक कीजिए और दोस्तों, यहाँ पर मैं आपको ज़्यादा रिंगटोन प्ले करके नहीं सुना सकता। आप सभी को पता है यूट्यूब कॉपीराइट को लेकर बहुत स्ट्रिक्ट है, चैनल पे कॉपीराइट इश्यू हो सकता है। जो भी रिंगटोन आपको अच्छा लगे और उसे फ़ोन के रिंगटोन में सेट करने के लिए यहाँ पर रिंगटोन के ऊपर क्लिक कीजिए। फिर देखिए नीचे ऑप्शन है, ये आइकॉन पे क्लिक कीजिए और यहाँ पर देखिए ऑप्शन है डाउनलोड। डाउनलोड ऑप्शन पे क्लिक करके ये रिंगटोन डाउनलोड कर सकती हो, किसी के साथ शेयर कर सकती हो और इसे फ़ोन रिंगटोन में सेट करने के लिए यहाँ पर नीचे देखिए ऑप्शन है डिफ़ॉल्ट रिंगटोन। डिफ़ॉल्ट रिंगटोन पे क्लिक करके ये रिंगटोन आप फ़ोन के रिंगटोन में सेट कर सकती हो, इसे अलार्म में सेट कर सकती हो, किसी खास कॉन्टेंट में ये रिंगटोन सेट कर सकती हो, नोटिफिकेशन में सेट कर सकती हो। मैं आशा करता हूँ ये छोटा सा वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद है वीडियो को नीचे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।